ये देखिए पैनल ऑन किया हूँ बट यहाँ नेटवर्क नहीं है। केबल भी लगा हुआ है, देख लीजिए RJ इन में। क्रोम ओपन करता हूँ, नो इंटरनेट। केबल को मैं निकाल देता हूँ यहाँ से। मेरा लैपटॉप है, इसमें नेटवर्क नहीं है। और यहाँ केबल को लेके ये देखिए इसमें नेटवर्क आ गया है और यहाँ पर भी मेरा आ गया है नेटवर्क। ये देखिए तो यहाँ से भी मैं इंटरनेट गूगल क्रोम ऑन करके चेक कर लेता हूँ एक बार। यहाँ पर यूट्यूब लगा देता हूँ। यूट्यूब पर सारे साइट्स खोल रही है। जैसे यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा मार्क्स को भी खोलता हूँ, EXTRAMARKS extramarks.com। हमारा पेज खुल रहा है और नेटवर्क भी है, देख लीजिए। अब यहाँ से केबल निकाल लेता हूँ, फिर इसे मैं RJ इन देखिए लगा दिया, लेकिन कोई लाइट डिटेक्टर नहीं, कुछ नहीं। और यहाँ पर रिफ्रेश भी करता हूँ, कुछ नहीं। अगर पेज काट के न्यू पेज भी अगर ओपन करके मैं यूट्यूब या कुछ भी खोल रहा हूँ या फिर नेटवर्क भी चेक करता हूँ, या नेटवर्क नहीं आ रहा है।